أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي دور دعائك سب خيريت سونجي. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر عافیت سے رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا بھی اچھی دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں بھی عافیت سے رکھے اور اس کی تمام بھلائیاں دے, ہمیں آگ سے بچائے اور قرآن کو ہمارا ساتھی بنائے دنیا میں بھی اور قبر میں بھی اور حشر میں بھی, اور اس کا ہمیں بخشش کا ذریعہ بنائے, آمین. آج جو ہے ہمارا لیسن ہے سورۃ الاعراف آیت نمبر 26 سے 39 تک انشاءاللہ, اور ہم اس نے ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کو بریک کر کے سیکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ اس کو پڑھنا سمجھنا ہمارے لیے آسان ہو اور اس کے بعد بھی ہمیں اس کو یاد رکھنا بھی آسان ہو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم شروع کرتے ہیں آیت نمبر 26 سورۃ الاعراف. یا بنی آدم, اے بنی آدم. یا تو کالنگ کے لیے ہوتا ہے, جیسے اے کہتے ہیں یا اللہ ہم کہتے ہیں تو یا اس کے لیے ہوتا ہے. بنی جو ہے یہ ایکچولی پلورل ہوتا ہے, بنی بیٹوں کے لیے, بیٹوں آدم کے, یعنی کہ اولاد آدم پورا انسانیت کو یہ خطاب ہے. لیکن یا بنی, بنی کس پلورل ہوتا ہے, ابن کا پلورل ہے. یا بنی, اے بنی آدم, قد تحقیق انزلنا, اتارا ہم نے. جب انزل کا مطلب ہی اتارنا ہے, لیکن جب اسپیشلی ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں, جی اب لباس کے لیے آگے آ رہا ہے تو اس میں نازل کرنے کے بجائے اتارا ہم نے. علیکم, تم پر, لباسن, لباس, یواری, جو چھپاتا ہے. یواری کا روٹ ورڈ ہے واو را یا. ہم نے ابھی پچھلے لیسن میں دیکھا تھا آیت نمبر 20 میں تھا کہ ما ووریا عنہما, کہ جو چھپائی گئی تھی. تو ووریا کا مطلب ہم نے یہی پڑھا تھا کہ چھپائی گئی. تو دو دفعہ یہ روٹ ورڈ واورا یا سورہ آراف میں آیا ہے. ایک دفعہ ہم نے آیت نمبر 20 میں پڑھا تھا اور ایک دفعہ ابھی آ رہا ہے. واورا یا وری کا مطلب کیا ہے, ہائٹ کرنا اور کنسیل کرنا, چھپانا. تو یہاں پہ کیا آیا ہے کہ یواری, جو چھپاتا ہے, جو ہائٹ کرتا ہے لباس جو ہے. سو آتی کم, سو آتی کم, شرم گاہیں تمہاری. سو آت کا روٹ ورڈ سین واو حمزہ ہے. سو آت جو لفظ سو آت کر کے قرآن میں 5 دفعہ آیا ہے, اس کا مطلب ہے شرم گاہیں, اور 4 دفعہ ہم سورہ اعراف میں ہی دیکھیں گے. تو اس کے علاوہ سمجھیں ایک دفعہ کہیں اور نظر آئے گا قرآن میں, مگر سو آت 4 دفعہ آپ کو ادھر ہی نظر آئے گا سورہ اعراف میں. ایک دفعہ تو ابھی پچھلے ہی وہی آیت نمبر 20 میں ہم پڑھ چکے ہیں سوات, اور آگے بھی آئے گا. تو اس کے مینس کیا ہے, شیم والی جگہ, شرم گاہیں, کم تمہاری. وریشا اور زینت بھی ہے. ریشا کا روٹ ورڈ ہے را یا شین. یہ قرآن میں ایک ہی دفعہ روٹ ورڈ آیا ہے, یہیں پہ آیا ہے, یہیں پہ لفظ ریشا آیا ہے, اس کے علاوہ نہیں یوز ہوا کہیں بھی. ریشا اور زینت بھی. وہ لباس تقوا, اور لباس تقوی کا. ذالی کا خیر, یہ بہتر ہے. ذالک یہ, من آیات اللہ, نشانیوں میں سے ہے اللہ, اللہ کی. لعلہم, شاید کہ وہ. لعلہ کے مطلب دو کیے جاتے ہیں عام طور پر, تاکہ یا شاید, دونوں چیزیں صحیح ایک جیسی رہتی ہیں. لعلہم, شاید کہ وہ. یذکرون, وہ نصیحت پکڑے. قاف پہ جب تشدید آتا ہے تو اس کی ٹرانسلیشن پکڑے, اسے نصیحت پکڑے کر کے آتا ہے. 27 آیت, یا بنی آدم, اے بنی آدم, لا یفتننکم, لا نہیں, یا وہ. اور اس میں نون پہ تشدید جو ہے اس کی ٹرانسلیشن کیا ہے, یہ ہرگز, یہ امفیسس کے لیے ہوتا ہے نا یہ. تو لا یفتننکم, تو اس میں سمجھے یہاں سے لے کے لا یفتننا, ہرگز نہ فتنے میں ڈالے, کم تمہیں. الشیطان, شیطان, تو شیطان پہ پیش ہے, ڈور ہے کہ شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈالے. کما, جیسا کہ. اخرجا, اس نے نکلوا دیا. یہ اس نے کہاں سے آیا, یہ جیم پہ جو آپ کو زبر دکھ رہی ہے اس میں ہی کی ضمیر ہڈن ہے, پوشیدہ ہے. اخرجا, اس نے نکلوا دیا. ابوئی کم, تمہارے والدین کو. ابوئی کم, کم تو ہو گیا تمہارے. اچھا, ابا وئی جو ہے, جو وئی کا آپ کو دکھ رہا ہے نا, وئی
आई आई ये डुअल का सीगा होता है अरबी में, जिस तरह आपने और भी जगह देखा होगा ऐसा वालिदैन ऐन, तो ये भी क्या होता है, टू पेरेंट्स के पेयर को वालिदैन कहते हैं ना, वालिदैक हो गया एक वालदा होती है, लेकिन जब मिला के हम कहते हैं वालिदैन ऐन तो वो डुअल वो का सीगा है, ठीक है। इसी तरह अबवैकुम भी देखें, अब्बू होता है वालिद, लेकिन जब अबा वही हो गया तो इसमें मामा भी खुद ब खुद आ जाती है, तो अरबी का स्टाइल ऐसा है, जब अबा वही कुम तुम्हारे वालदेन को, मिनल जिन्नती जन्नत से, यंजाउ उसने उतरवा दिया, नजा कहते हैं खींचना उतार लेना, व नाजियात गरका ये नजा का वक्त भी होता है जब वो जान निकलती है खींचती है, तो यंजाउ उसने खींच लिया, जैसे उसने उतरवा दिया, अनहुमा, अन का ट्रांसलेशन होता है फ्रॉम, हुमा दे बोथ, क्योंकि हुमा में जो अलिफ आ रहा है इसमें डुअल का सीगा है, आन हुमा उन दोनों से, उसने तरवा दिया उन दोनों से, लिबासा हुमा लिबास उन दोनों का, इन सब में आपको हुमा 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 दिख रहा है तो आपको बार बार बताने की जरूरत तो नहीं है कि डुअल का सीगा है, लिबासा हुमा लिबास उन दोनों का, ली ताके, जब फेल से पहले ली आता है उसको ट्रांसलेशन ताके, यूरिया हुम या का ट्रांसलेशन वो हो गया, और दिखाए अगर आ रहा है तो इसका रूट वर्ड क्या होता है, रा हमजा या, जब भी देखना दिखाना आता है इस तरह इसका रूट वर्ड रा हमजा या, अली यूरिया ताकि वो दिखाए, हुमा उन्हें उन दोनों को, सऊ आती हिमा, सऊ आत फिर आ गया थर्ड टाइम सूरह आराफ में, सऊ आत मतलब शर्मगाहें, हिमा उन दोनों की, इन्नहु बेशक वो, यराकुम यरा वो देखता है, या का ट्रांसलेशन वो, रा हमजा या रूट वर्ड, जरा वो देखता है, कुम तुम्हें, हुआ वो, व कबीलुहु और कबीला उसका, मिन हैसु जहां से, ला नहीं, तराउनहुम तराउना में, यहां तक एक होगा तराउना, तो तराउना नहीं तुम देखते उन्हें, तराउना में ता पहले है ऊना बाद में, तो ये तुम प्लूरल में, तराउना तुम प्लूरल में देखते, हुम उन्हें, इन्ना बेशक हम, इन्ना में दो चीजें होती हैं, इन्ना और ना, तो इन्ना का मतलब इंडीड बेशक, और ना मिला के इन्ना बेशक हम, जाल ना बनाया हमने, अशयातीन है शैतानों को, शयातीन प्लूरल में है इसलिए ट्रांसलेशन आप इसको प्लूरल में ही याद करेंगे, शैतानों को, औलिया दोस्त, औलिया भी वली के प्लूरल है, लिल्लदीना उनका जो, ला यूमिनून नहीं वो ईमान रखते, जी आयत नंबर 28, वा इदा और जब, फालू वो करते हैं, वाव साकिन अलिफ आखिर में, इसका मतलब वो प्लूरल में वो करते हैं, फाहिशतन कोई भी हयाई, कालू वो कहते हैं, वजदना वजद वजद पाने को कहते हैं, वो जिमदाल रूट वर्ड है, ना हमने वजदना पाया हमने, अलैहा इस पर, आबा अना अपने आबा वजदात को, इसमें ना किस चीज की है, हमारे हमारे आबाव अजदाद को, अकॉर्डिंग टू जुमला अपने आबाव अजदाद को, वल्लाहु और अल्लाह ने, लफ्ज़े जलाला पे पेश है, अल्लाह ने अमराना, अमरा ये खुद ही एक फेल है, आई मीन इसके इसमें रा पे जो जबर है इसमें ही की जमीर पोशीदा है, अमरा उसने हुक्म दिया ना हमें, लेकिन चूंकि वल्लाहु अल्लाह आ गया पहले, यानी कि जो डूअर है जिसने हुक्म दिया, तो इसलिए दोबारा नहीं कहा बल्कि इसको क्या कहा, वल्लाहु और अल्लाह ने हमारा ना हुक्म दिया हमें, बिहा इसका, कुल कह दीजिए, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला यामुरु नहीं वो हुक्म देता, इसमें या की ट्रांसलेशन वो और अमर हुक्म को कहते हैं, बिल फहशा बेहयाई का, अतकुलूना आ क्या, ता पहले है ऊना बाद में है, मतलब तुम प्लूरल में जमा, कूलूना अतकूलूना क्या तुम कहते हो, अल्लाह ही अल्लाह पर, मा वो जो, ला तालमु नहीं तुम जानते, आयत नंबर 29, कुल कह दीजिए, अमारा हुक्म दिया है, इसकी ट्रांसलेशन भी अगर हम खाली इसको देखें तो इसकी ट्रांसलेशन होगी उसने हुक्म दिया है, मगर आगे डुअर आ रहा होगा जो इसलिए हमने उसने यहाँ पे स्किप किया, देखें कुल अमारा अमारा रब्बी, अब यहाँ पे डुअर कौन है, रब्बी मेरे रब ने, तो डुअर यहाँ पे आ रहा है इसलिए उसमें हमने ट्रांसलेशन की हुक्म दिया, रब्बी मेरे रब ने, इसमें मेरे कहाँ से आया, ये जो इसमें रब के बाद या है इसके आया मेरे का ट्रांसलेशन, मेरे रब ने, बिल किस्ती इंसाफ का,
अकीमू और सीधे करो, कायम करो, जैसे काफ व मीम होता है रूट वर्ड, वुजूहकुम अपने चेहरा, वुजूह विच की जमा है, वज की जमा है और इसका मतलब चेहरा, चेहरे प्लूरल में, वुजूहकुम तुम्हारे चेहरे, यानी कि अपने चेहरे, तुम करो अपने चेहरे सीधे, इंद कुल्ली मस्जिद हर नमाज के वक्त। इंद का मतलब आमतौर पे आप देखें पास नजदीक करके कुरान में नजर आता है, मगर यहाँ पे इसकी मीनिंग्स वक्त के, इंद कुल्ली मस्जिद हर नमाज के वक्त, ये इसकी तफसीर के लिहाज से इसकी ट्रांसलेशन यही बनती है, इंद कुल्ली मस्जिद हर नमाज के वक्त। वदऊहू यहाँ तक एक हिस्सा है और फिर यहाँ अगला समझें इसको आप इस तरह याद करें, वदऊ और पुकारो, यानी ये वाव साकिन है कि तुम प्लूरल में पुकारो हु उसे, वदऊ और पुकारो उसे, मुखलिसीना खालिस करते हुए, मीम पहले इना बाद में, हम इसको खालिस करने वाले भी कर सकते हैं इसका ट्रांसलेशन, मगर ज्यादा अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट ये ट्रांसलेशन बेहतर लग रही है, खालिस करते हुए, लहू उसके लिए, अदीना दीन को, कमा जैसे के बदअकुम उसने इब्तदा की, कुम तुम्हारी, कुम से तो हो गया तुम्हारी, बदअ में जो हमजा पे आपको फतह दिख रहा है इसकी ट्रांसलेशन क्या हुई, उसने बदअ इब्तदा की, बदअ का रूटवर्ड बादल हमजा और इब्तदा का रूट वर्ड या जो भी चीज इस तरह का मीन आता है तो उसमें बादल हमजा रूट वर्ड होता है, अल्लाह ताला का नाम मुबदी भी इसी से है, इब्तदा करने वाला, बदअकुम उसने इब्तदा की, कुम तुम्हारी, तऊदून ता पहले ऊना बाद में, तुम प्लूरल हो गए, आइन वाव दाल रूट वर्ड है उद, तो इसका मतलब होता है रिटर्न, जब भी कुरान में आइन वाव दाल यूज हुआ है उसकी मीनिंग है रिटर्न, तो इसको एक दफा आप अगर रूट वर्ड को याद कर लें, कई चीजें ऐसी होती हैं कि वो जब भी यूज होंगी उनकी वही रूट वर्ड यानी कि ट्रांसलेशन होती है, तो ताउदून तुम लौटोगे, रिटर्न हो गए, ताउदून वैसे ही तुम लौटोगे, 30 आयत में 30, फरीकन एक ग्रुह को, हदा उसने हिदायत दी, अब ये उसने कहां से आया, दाल पे जो खड़ी जबर है ये भी जबर जैसी होती है, तो उसने हिदायत दी, वह फरीकन और एक ग्रोह हक्का चश्मा हो गई, चश्मा मतलब हक हो गई उस पर, साबित हो गई, इस तरह का लफ्ज है, हक हो गई, साबित हो गई, चश्मा हो गई, अलैहिम उन पर, अद्दलाला गुमराही, इन्नहुम बेशक वो, इत्तखजू उन्होंने बना लिया, हमजा खाजाल रूट वर्ड है, अशयातीन शैतान, शयातीन को, शैतानों को प्लूरल में ट्रांसलेशन याद करेंगे, औलिया दोस्त वली की जमा है औलिया, मिन दूनी लाही सिवाय अल्लाह के, वयहसबूना और वो समझते हैं, हासिन बा कुरान में जब यूज होता है समझने के मतलब में होता है और एक दफा होता है काफी है और हिसाब के लिए, तीन तीन मीनिंग से, तो यहसबूना और वो समझते हैं, अन्नहुम बेशक वो, मुहतदून हिदायत याफ्ता है, मुहतदून का रूट वर्ड हा दाल जा, हिदायत याफ्ता है, या बनी आदम ए बनी आदम, खुजू इख्तियार करो, खुजू के मतलब होते हैं पकड़ना लेना बनाना, तो यहाँ पे भी इख्तियार करो उसको अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट ज्यादा सूटेबल है, वरना पकड़ो भी अगर खुजू जीनत तक इख्तियार करो जीनत अपनी, तो अगर पकड़ो जीनत अपनी कहो कहें तो इतना मुनासिब नहीं है, तो खुजू इख्तियार करो जीनत तक जीनत अपनी, इन द कुल्ली मस्जिद वही सेम ट्रांसलेशन हर नमाज के बाद, वकुलू और खाओ, वश्रबू और पियो, वला और ना तुसरिफू तुम इसराफ करो, इसमें सीन राफा रूट वर्ड इसराफ हम उर्दू में भी कहते हैं, इसराफ कुरान में दो तरीके से यूज हुआ है, कुरान में आप जब भी देखेंगे इसराफ दो तरह यूज होता है, एक तो वो इसराफ जो हम खर्च करते हैं, बेजा खर्च करते हैं, फजूल खर्ची जो करते हैं हम उर्दू में जिसको इसराफ कहते हैं, और दूसरा कुरान में इसराफ यूज हुआ है हद से बढ़ने को, किसी भी चीज में हद से बढ़ने को, सिर्फ फजूल खर्ची नहीं और भी चीजों में ज्यादती करना जैसे, तो दो तरह इसराफ यूज हुआ है कुरान में, यहाँ चूंकि खाओ पियो और वला तुसरिफो तो यहाँ पे फजूल खर्ची का मीनिंग ज्यादा है, तुसरिफो तुम इसराफ करो, इन्नहु बेशक वो, ला युहिब्बु नहीं वो पसंद करता, अल मुसरिफीन इसराफ करने वालों को, मीम पहले है ईना बाद में, तो इसलिए वालों करके ट्रांसलेशन है, आयत नंबर 32, कुल कह दीजिए मन किसने, मन का मतलब होता है जो या कौन इस तरह करके, अब जब सवालिया होता है तो इसका मतलब होता है कौन, जिसे यहाँ पे किसने, तो मन किसने हर्रमा हराम की, जीनत जीनत अल्लाह अल्लाह की, अल्लती वो जो, अल्लती फेमिनिन है जैसे अल्लजी होता है मुजक्कर के लिए, अल्लती फेमिनिन के लिए, तो चूं मतलब ये जीनत की बात हो रही है तो इसलिए फेमिनिन है, वो जो अखरजा उसने निकाली, इसमें उसने कहां से आया, जीम पे जबर है,
अखरजा उसने निकाली, ली इबादी ही, ली लिए, इबाद अब्द की जमा है, ही उसके अपने बंदों के लिए, यानी कि उसने निकाली उसके बंदों के लिए, अपने बंदों के लिए, वह तोयी बहती और पाकीजा चीजें, मिन रिस्क रिस्क में से, कुल कह दीजिए ये हैं, लिल्लजीना उनके लिए जो आमनु ईमान लाए, फिल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी में, खालिसतन खालिसतन होंगी, यौमल क़ियामत क़ियामत के दिन, कदालिका इसी तरह, नुफस्सिलु हम खोल कर बयान करते हैं, नून का ट्रांसलेशन हम हो गया, फसल तफसील हम उर्दू में भी तफसील कहते हैं, तो क्या होता है जो खोल खोल के बयान करते हैं वही तफसील डिटेल होती है, तो इसी तरह फसल हम बयान खोल के बयान करते हैं, अल आयाती आयात, ली कौमिन ली लिए, कौम लोगों के लिए कहते हैं, ली कौमिन उन लोगों के लिए, या आलमून जो इल्म रखते हैं, आयत नंबर 33 कुल कह दीजिए इन्नमा बेशक हर्रमा उसने हराम किया, अच्छा हर्रमा में अगर खाली हर्रमा हो तो मीम पे जबर की वजह से होगी उसने हराम किया, मगर चूंकि आगे डूअर नजर आ रहा है इसलिए इसकी ट्रांसलेशन हराम किया, रब्बी मेरे रब ने, इसमें मेरे कहां से आया, रब्बी के में जो या है उसकी ट्रांसलेशन है माय, मेरे रब ने अल्फवाहिशा बेहयाई के कामों को, पहले फाहिशा आया था सिंगुलर में तो उसके ट्रांसलेशन भी सिंगुलर था कि बेहयाई, यहाँ पे अल्फवाहिश प्लूरल आ रहा है इसलिए ट्रांसलेशन भी हम प्लूरल में याद करेंगे, बेहयाई बेहयाई के कामों को, माँ जो जहरा जाहिरी हो, मीनहा उनमें से, वमा और जो बताना पोशीदा हो, वल इस्मा और गुनाह को, वल बगिया और सरकशी को, बगी का रूट यही है बागैन या सरकशी को कहते हैं, रिबेलियस जैसे होना, बगावत भी इसी से है, बगावत तो हम उर्दू में भी यूज करते थे, वल बगिया और सरकशी को, बगैर हक के, बगैर हक के, व अन और ये के, अन के मीनिंग होती है डेथ, ये के तुशरीकू तुम शरीक ठहराओ, बिल्लाही साथ अल्लाह के, माँ जो लम नहीं, युनज़िल उसने उतारी, इसमें या का ट्रांसलेशन है उस जैसे वो करके कहते हैं ना, वो ने उतारी तो नहीं कहेंगे, तो इसलिए युनज़िल उसने उतारी, बिही उसकी सुल्तानन कोई दलील, व अन और ये के तकूलु तुम कहो अल्लाह ही अल्लाह पर, मा जो ला तालमु नहीं तुम जानते, आयत नंबर 34 वली कुल्ली उम्मतिन और लिए कुल हर उम्मतिन उम्मत के, वली कुल्ली उम्मतिन और हर उम्मत के लिए अजलुन एक मुकर्रर वक्त है, फाइदा फिर जब जया आ जाता है अजलुहुम मुकर्रर वक्त उनका, हम उनका ला यस्तखिरुना, या पहले है ऊना बाद में है तो वो प्लूरल में, यस्तखिरुना का रूट वर्ड क्या है, हमजा खारा अखर, ताखीर हम उर्दू में कहते हैं बिल्कुल वही लफ्ज है कि ताखीर होता है किसी चीज को ताखीर कर दें डिले कर दें, तो वही है ला यस्तखिरुना, नहीं वो पीछे हो सकते हैं, वो प्लूरल में इसलिए ट्रांसलेशन करेंगे, वो ताखीर हो सकते तो नहीं कहेंगे ना, तो वो पीछे हो सकते हैं, सातन एक घड़ी, वला यस्तकदिमून और ना वो आगे, वो आगे बढ़ सकते हैं, आयत नंबर 35 या बनी आदम, ए बनी आदम, जी या बनी आदम, ओके सॉरी जी, आयत नंबर 35 या बनी आदम, ए बनी आदम, इम्मा अगर, इम्मा का ट्रांसलेशन अगर करके करते हैं, ये ख्वा भी होता है, ख्वा ये करो या ख्वा वो करो ऐसे होता है इसका ट्रांसलेशन, इम्मा अगर ये तीयन्नकुम, ये ती हमजा ताया रूट वर्ड है, इसका मतलब है आ जाना, ती अन्ना आ जाए, कुम तुम्हारे पास, रसूलुन रसूल, रसूलुन रसूल की जमा है, रसूल मिन कुम तुम में से, या कुसूना जो बयान करते हैं, या पहले ऊना बाद में तो वो प्लूरल में, ऑफ साथ साथ किस्सा बयान करना, किस्सा भी हम वही होता है बयान किया जाता है, या कुसूना जो बयान करते हों, अलैकुम तुम पर आयाती मेरी आयात, इसमें जो या है
इसकी ट्रांसलेशन है मेरी आयाती, मेरी आयात, फमन तो जो, इत्तका तकवा करे, व असलहा और इस्लाह कर ले। अगर हम अगर खाली असलाह होगा तो हमें समझ आ जाएगा कि इसका मतलब है उसने इस्लाह कर ली, लेकिन अकॉर्डिंग टू जुमला तो जो तकवा करे व असलहा और इस्लाह कर ले, फला तो ना खौफ, कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला और ना हम वो, यहज़नून वो गमगीन होंगे। हाज़ानून उर्दू में हुज़न यूज होता है, हुज़न व मलाल यूज होता है उर्दू में, जिसका मतलब गमगीन होना, सैड होना। आयत नंबर 36, वल्लज़ीना और वो जिन्होंने कद्दबू झुटलाया, भी आयातिना हमारी आयात को, वस्तकबरू और तकबर किया, अनहा उनसे, उलाई का यही लोग हैं, अस्हाब वो नारी, अस्हाब साथी, अस्हाब जो है साहब, साहब किसी कहते हैं साथी को, कंपेनियन को, अन्नारी आग के, हम वो, फीहा इसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। जिस तरह मीम पहले हो और ईना ऊना बाद में उसके ट्रांसलेशन वाले होके होता है, इसी तरह फाइल के वजन पे जो चीज आती है उसका ट्रांसलेशन भी वाले करके ही करते हैं, चूंकि ये प्लूरल में तो खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। आयत नंबर 37, फमन तो जो, कौन, आप देखते हैं मन के ट्रांसलेशन कभी जो होता है कभी कौन होता है, अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट आप देखें, जब एक तो जुमले के शुरू में जब आता है ना इस तरह, जैसे फमन तो कौन है जो, तो उसमें हम ये सवालिया हो जाता है मन कौन है, और जो अक्सर बीच में आएगा तो उसका वो आपको खुद ही समझ आएगा, ज्यादातर मन के मतलब होता है जो, हूएवर, लेकिन यहाँ पे आप देखें सवालिया ज्यादातर है, फमन अजलम तो कौन बड़ा जालिम है, तो इसलिए इसका ट्रांसलेशन कौन, हु, फमन तो कौन, अजलम बड़ा जालिम है, अजलमो जो है ये इसमें तब्दील का सीगा, अकबरु ज्यादा बड़ा है, असगरु ज्यादा छोटा है, इसलिए अजलमो बड़ा जालिम है, ज्यादा बड़ा जालिम है, मिम्मन उससे जो, इफ्तरा घड़ ले, इफ्तरा का रूट वर्ड है फरा, फरी झूठ को कहते हैं, लेकिन कुरान में इफ्तरा बहुत दफा है ताबीज के साथ, मगर इसको बस आप समझ लें कि लिखा होगा इफ्तरा, मगर इसका रूट वर्ड है फराया, इफ्तरा घड़ ले, अल्लाही अल्लाह पर, कदीबन झूठ, औ या कदबा वो झुठलाए, अब इसमें वो कहाँ से आया, अगेन बाप जबर की वजह से, कदबा वो झुठलाए, भी आयाती ही उसकी आयात को, उलाए का यही लोग हैं, ये नालूहुम पहुंचेगा उन्हें, ये नाल का रूट वर्ड है नून या लाम, नई जैसे होता है इसका मतलब होता है पहुंचना, जिस तरह हम कहते हैं ना लन तनालुल बिर्रा, नहीं पहुंच सकते तुम नेकी को, तो नून या लाम, हमारे यहाँ नाम रखते हैं नाइल और नाइला नाम रखते हैं, वो भी इसी से होता है कि सक्सेसर पहुंचने वाले, जैसे कोई कामयाबी हास पे पहुंचने वाले, इस तरह नाम होता है, तो यनालू हुम, यनालू पहुंचेगा हुम उन्हें, नसीब हुम, नसीब कहते हैं हिस्से को, नून सौद बा हमारी जिंदगी का भी, जो हम नसीब उर्दू में भी कहते हैं वो भी हमारा हिस्सा ही होता है जो हमें मिला होता है, तो नसीबू नसीब सॉरी हिस्सा हुम उनका, मिनल किताबी लिखे हुए में से, यहाँ पे किताब का ट्रांसलेशन किताब करके नहीं है, लिखे हुए में से है, तो क्योंकि इसको ऐसे ही आप याद कर लें, और हत्ता यहाँ तक कि इदा जब जाअत हुम आ जाएंगी, जाअत एक हो गया लफ्ज, आ जाएंगे हुम उनके पास, रुसुलुना रुसुल प्लूरल में है तभी इसकी ट्रांसलेशन हमने यहाँ पे किया, आ जाएंगे उनके पास रुसुलुना भेजे हुए हमारे, अच्छा रुसुल कुरान में देखिए रसूल का लफ्ज जो है ना वो भेजने से है, एक्चुअली मोस्टली जो रसूल आता है वो प्रॉफिट्स के लिए आता है, मैसेंजर्स के लिए, मगर फरिश्तों के लिए भी अल्लाह ताला रसूल यूज करता है, यहाँ पे मैसेंजर्स हैं, इसलिए यहाँ पे आप इसकी ट्रांसलेशन रसूल नहीं देख रहे, वरना आमतौर रसूल होता है तो हम ट्रांसलेशन रसूल करते हैं, मगर चूंकि यहाँ पे रसूल भेजे हुए का मतलब है फरिश्ते जो फौत करते हैं, तो इसीलिए इसकी ट्रांसलेशन आप देखें खाली का रुस भेजे हुए हमारे, ना तो हो गया हमारे और रसूलू भेजे हुए हमारे, तो अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट आपको पता है ये फरिश्तों के लिए, तो यहाँ पे आप इसके ट्रांसलेशन रसूल नहीं करेंगे, रसूलना भेजे हुए हमारे, ये तवफ़ौना हम वो फौत करेंगे उन्हें, ये तवफ़ौना हम हुन, तो ये तवफ़ौना एक लफ्ज हो गया, वफा रूटवर्ड है वफा, या उर्दू में वफात भी इससे, तो वो वफात देते हैं या वो फौत करेंगे हम उन्हें, कालू वो कहेंगे अना कहाँ है वेयर माँ जिन्हें कुन तुम थे तुम तदऊना तुम पुकारते दाला इन वाओ से
मीन दून इल्लाही, सिवाय अल्लाह के। कालू, वो कहेंगे, दल दलू गुम हो गए। दाद लाम लाम, जब हम जो दालीन भी होते हैं, गुमराह को कहते हैं ना, जो लॉस्ट हो जाता है लोग, तो इसीलिए यहाँ पे दल्लू का मतलब वो गुम हो गए, क्योंकि ये शरीकों के बारे में पूछा जा रहा है। कालू दल्लू, वो कहेंगे गुम हो गए। अन्ना, हमसे। अन्ना में दो चीजें हैं, आइन नून अन, फ्रॉम, उसके मीनिंग होते से, फ्रॉम, प्लस ना मतलब हम, तो इसलिए अन्ना हमसे। वह शहीदू, और वो गवाही देंगे, शहीदू वो गवाही देंगे, आला अनफुसिहिम, अपने नफ्सों पे, अनफुस नफ्स की जमा है, ट्रांसलेशन प्लूरल में करेंगे, अन्नहुम, के बेशक वो, कानू थे वो, काफिरीन काफिर। आयत नंबर 38, कौलो वो फरमाएगा, जब अल्लाह तला के लिए आता है तो हम फरमाएगा करके बात करते हैं रिस्पेक्ट के लिए, तो कौला वो फरमाएगा, उदुखुलू, दाखिल हो जाए ऑर्डर फॉर्म में, उदुखुलू फी उममिन, जमातों में। उममिन उम्मत की जमा है, और ट्रांसलेशन इसलिए प्लूरल में, फी उममिन, जमातों में, कद तहकीक, खलत, जो गुजर चुकी हैं। खलत का रूट वर्ड है खा लाम वाव। खला रूट वर्ड ज्यादातर कुरान में, ये खलत जब भी लफ्ज आया है, इसके मतलब जो पास्ट हो चुकी है, जो गुजर चुकी है। खलत जो गुजर चुकी है, मिन कबलिकुम, तुमसे पहले पहले, मिनल जिन्नी वल इंसी, जिन्नों में, जिन और इंस में से, फिर नारी, आग में, यानी इनको कहा जाएगा दाखिल हो जाओ बाकी लोगों के साथ। कुल्लमा, जब कभी, दखलत, दाखिल होगी, उम्मतुन, कोई जमात, यहाँ सिंगलर में आ गया तो हम इसकी ट्रांसलेशन, कोई जमात, लानत, वो लानत करेगी, यानी वो जमात लानत करेगी, उख्तहा, उख्त बहन को कहते हैं, हा उसकी, उख्तहा अपनी बहन को, यानी एक जमात दूसरी जमात को लानत करेगी, हत्ता, यहाँ तक के, इदा, जब, अद्दा, इद्दा रखू, वो जमा हो जाएंगे। दारकू, दाल, रा, काफ, रूट वर्ड है। दरा का कुरान में लफ्ज ज्यादातर यूज हुआ है, वमा अदरा कमल कारिया, कि क्या चीज तुम्हें कैसे पता चले कि क्या है, जिसे हम दरा का उस तरह, या पाने के मतलब में, मगर यहाँ पे ये दाल पे तशदीद के साथ कुरान में दो दफा इस तरह यूज हुआ है, इसके मतलब है जैसे ओवरटेक कर लेना, जिसे जमा हो जाना एक जगह, सब ओवरटेक कर ले, इस तरह मीनिंग है। तो बस दो दफा इस दाल पे तशदीद के साथ हुआ है, इसके मतलब है वो जमा हो जाएंगे, फीहा, इसमें, जमीअन, सबके सब, कौलत कहेगी, क्योंकि अभी जमात के लिए आ रहा है, इसलिए सब में ये फेमिनिन जमीर के साथ कौलत कहेगी, उखरा हम, पिछली उनकी, उखरा पिछले को, यानी के जो बिहाइंड से आने वाले होता है, उखर, जैसे हम पे ना आखिरी, तो उखरा, या जमादिल उखरा, जमादुस्सानी कहते हैं, तो उखरा जो पिछ जो फॉर्मर होता है जैसे, तो उखरा पिछली, हम उनकी, ली उला, हम अपनी पहली को। अच्छा, उला जो है वो फॉर्मर है, और उखरा जो बाद में आने वाले लोग होते हैं। इसमें आप ये देखें कि जब काला काफ और लाम के बाद जब ली आता है, इसका ट्रांसलेशन से, किसने कहा किससे, अब जैसा कालत उखरा हम, तो उसकी उनकी पिछली कहेगी, अब किससे कहेगी, तो जब भी हम लाम काफ और लाम के रूट वर्ड के बाद जब लाम देखते हैं, तो उसका ट्रांसलेशन कुछ और नहीं करते, उसका ट्रांसलेशन मीन्स है उससे कहेगी, ये अंडरस्टूड बात होती है। उखरा हम, पिछली उनकी कहेगी, ली उला हम, उनकी पहली को, यानी अपनी पहली को, उला अव्वल से, अव्वल पहले उसको कहते हैं, फर्स्ट को, रब्बना, ए हमारे रब, हा उला, ये है वो लोग, अदलूना, अदलू का एक ट्रांसलेशन है, जिन्होंने गुमराह किया, आप देखें, आप जिन्होंने दे, यानी कि उन्होंने हमें गुमराह किया, ठीक है, जिन्होंने गुमराह किया, फिर ना हमें, तो इसको यहां तक एक चीज होती है, जिस तरह अगर देखा जाए, अदलूना, उन्होंने गुमराह किया, ना हमें, फा आती हिम, फा, तो बस, आती दे हिम उन्हें, आजाबन, आजाब, देफन, दुगना, देफ का मतलब जब मुदाफा मल्टीप्लाई करके चीज होती है, तो देफन, दुगना, डबल, मिन नारी, आग से। कौला वो फरमाएगा, अल्लाह ताला के जब आता है, इसका ट्रांसलेशन फरमाएगा करके कहते हैं, कौला वो फरमाएगा, ली कुल्लिन, हर एक के लिए, देफुन, दुगना है, वलाकिन, और लेकिन, ला तालमो, नहीं तुम जानते। आयत नंबर 39, वकालत, और कहेगी, ऊला हम, पहली उनकी, अब देखें आप, अब लाम कहाँ आ गया, उखरा हम के बाद, तो इसलिए हम क्या कहेंगे, वो कहेगी पहली उनकी, उनकी पिछली से, पिछली जो पहली वाली जमात थी उनसे कहेगी, अब
फमा पसना काना हुई लकुम तुम्हारे लिए अलैना हम पर मिन फजलिन कोई फजीलत तुमको खास नहीं हो स्पेशलिटी नहीं है तुम्हारी। फजूकुल आदाबा फजूकु बस चखो अल आदाबा अजाब बिमा बावजा। बार का ट्रांसलेशन ज्यादातर को साथ इस तरह करता है मगर जब जगह सबब बताना हो तो इसके ट्रांसलेशन में बावजा भी अक्सर नजर आता है कुरान में। बी बावजा माँ उसके जो कुन तुम थे तुम तकसीबून ता पहले ऊना बाद में तुम प्लूरल में कसब रूट वर्ड है कसब हलाल एने बाद कसब का मतलब है अर्न करना कमाना तकसीबून तुम कमाई करते बावजा उसके जो थे तुम कमाई करते। यहाँ पे हमारा लेसन कम्प्लीट हुआ। जो भी इसमें गलती थी वो हमारी नफ्स की वजह से थी, अल्लाह ताला माफ़ कर दे गलतियाँ और अल्लाह ताला इसको कबूल करे, अल्लाह ताला हम इसको हमारी बख्शिश का जरिया बनाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नक अंत समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंत तव्वाबुर रहीम। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।